केंद्रीय महामंडळाच्या गोदामा शहरातील एकवीस व्यापाऱ्यांचा अंदाजे तीन कोटींचा किराणा मिरची मसाले ड्रायफ्रुट आदी माल अडकला आहे महामंडळाने गोदामाचा ठेका गाझियाबाद येथील आर जे बी एम या प्रॉडक्ट कंपनीला दिला होता मात्र त्यांनी भाडे थकवल्याने महामंडळाने गोदाम सील करून एका दिवसाच्या नोटिसीवर मालाचा लिलाव जाहीर केला आहे हे प्रकरण न्यायप्रविष्ट असूनही व्यापाऱ्यांना कोणतीही पूर्वकल्पना न देता लिलावाची प्रक्रिया राबवण्यात येत असल्याने व्यापाऱ्यांमध्ये संताप व्यक्त होतो आहे त्यांनी या विरोधात कायदेशीर नोटीस दिलेली असून पोलिस आणि उद्योग संघटनांकडे धाव घेतली आहे व्यापाऱ्यांचा आरोप आहे की सरकारच्या विश्वासाने त्यांनी माल साठवला होता आता झालेल्या निर्णयामुळे त्यांचे कोट्यावधींचे नुकसान होणार आहे हम सब मसाला व्यापारी हैं और जो भी मटेरियल इसमें रखा हुआ है सी डब्ल्यू ओ सब फूड आइटम है और सब पेरिसेबल आइटम है और जल्दी जल्दी खराब हो सकता है हमारी यही विनती है कि हमारा मटेरियल जल्दी मिले अब सी डब्ल्यू सी और आर जे बी एम के बीच में डिस्प्यूट है लेकिन मटेरियल हमारा सेल आउट कर रहे हैं और उसके लिए हमको केवल दो दिन का ही नोटिस दिया गया है और जो भी अगर सी डब्ल्यू सी को रिकवरी करनी है तो उनको आर जे बी एम से करनी चाहिए लेकिन वो हमारा माल जो सेल आउट कर रहा है उसकी हमारे हमको जानकारी भी नहीं दी गई और नाम से परमिशन लिया गया और जो भी आइटम है अगर वो खराब हो जाएगा तो उसके लिए तो कंपनी का नुकसान होगा कुछ व्यापारियों ने जिन्होंने लोन लेके किया तो वो तो वो उनका नुकसान होगा तो इसके लिए आप से बात करें ना मैं इतना ही कहना चाहता हूँ बस तो बहुत सारे मजबूर व्यापारी है जैसे सीसी अकाउंट करके बैंक से कर्जा लेके माल खरीदी किया किसने कुछ किया कोई कैसे कैसे घर चलाते अपने बहुत सारे मजबूर है किसका तीस लाख का माल है किसका एक करोड़ का माल है किसका पचास लाख का है किसका लाख रुपए का है तो आज की तारीख में अभी जस्ट कल के दिन पेपर में नोटिस दिया गया सी के थ्रू और आ, सारे व्यापारियों का माल ऑक्शन के लिए निकाला जा रहा है और ऑक्शन का डेट कल है बस यहां पर केंद्राने राज्य सरकार ने या तातडीने हस्तक्षेप करून न्याय द्यावा अशी मागणी व्यापारींनी केली आहे एजेएन न्यूज साठी सचिन दिवटे नवीन नाशिक